ये मैं ग्राम पंचायत रुलकी ज़िला शाजापुर में रहता हूँ। जनपद पंचायत भी मेरा शाजापुर है। पर जो लगातार एक महीने तक बारिश न होने से किसानों की फसल बर्बाद हो चुकी है। किसान जो है इस देश का अन्नदाता कहलाता है। ये अभी जो सोयाबीन की फसल का टाइम है, मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश कहते हैं। इसलिए मध्य प्रदेश की जो किसानों की हालत है इतनी दयनीय, इतनी ख़राब स्थिति है कि किसान अपने माथे का पसीना पोंछने को मजबूर हो गया है।